Yes, sir. A very good afternoon to all. I welcome today's speaker, Dr. Mayur Deshmukh sir, a very sensible thinker of Ayurveda, particularly Rognidhan subject. I know sir personally since when I was in UG, sir was doing PG in our college. And from that point, sir was an ideal Ayurveda scholar. And till date, sir, along with this, sir has added another one feather, that is along with Ayurveda scholar, sir is now a good physician also. That's why I call him as a sensible thinker of Ayurveda. Sir has completed his post-graduation from Government Ayurveda College, Nagpur. And sir has totally near about 14 years of teaching experience in government colleges. From 2009 to 2013, sir was assistant professor at Government Ayurveda College, Nanded. And from 2013 to till date, sir is assistant professor and head of the department at Government Ayurveda College, Usmanabad. Sir has published a book in Marathi language, Rognidhan Paper 2. And he is also co-author with respected Subhash Sale sir for Sartha Rognidhan Shlokavali also. Sir has written articles for common public also in newspapers like Lokmat and other daily tabloids. Sir has published 5 research articles in peer-reviewed journals. And sir is also a regular member for television shows in ABP Maza, Sam TV. And sir also has a mini interview at Akashwani, where sir give various advices regarding Ayurveda. And sir is also is involved in social activities also. Sir has arranged various health and diagnostic camps through college and some associations like Ayurveda Vyaspeeth. So I welcome today's speaker, Dr. Mayur Deshmukh sir. I would like to invite him to deliver a lecture on diabetes, Medorok. So over to you, sir. Thank you. Thank you, Ganesh, for warm welcome to me. And I'm thankful to Academy of Rognidhan for giving me opportunity to present my views on a topic like obesity or Meduru. Even I'm thankful to all the dignitaries of Rognidhan Association all over India. So today's my topic is obesity or Medoroga. I'm sharing my slides. So today's presentation is on Medoroga or Stholya. So just some overview. Obesity is a global pandemic. It is the leading preventable cause of death worldwide. Obesity is a complex disease. It's a silent killer. Ab tak hum sirf diabetes ko silent killer bolte the, but obesity is also a silent killer. Obesity is a biological response to modern environment. And life expectancy decreases due to obesity. So obesity is compared with Medoroga in our Ayurvedic tests. सबसे पहले हम इनके हेतुओं के बारे में सोचेंगे. अव्यायाम दिवास्वप्न श्लेष्मल आहार से विना मधुरो अन्नरस प्राय स्नेहान मेद प्रवर्धयेत. अव्यायाम व्यायाम न करना, दिन में नींद लेना, कफवर्धक आहार का सेवन करना, मधुर अन्न रस का सेवन करना तथा प्रायः स्नेह युक्त भोजन से या स्नेह अधिक्य के भोजन से मेद की वृद्धि होती है. ये जो मधुर अन्न रस है इसके बारे में मधुकोश ने टीका दी है जिसमें मधुर अन्न रस के बारे में दो अर्थ बताए हैं.
श्लेष्मल आहार अध्यशनशीलत्वेन कदाचित काल व्यतिक्रम भोजनेन च बहुविकारकरण अग्निव्यापत्तेः अन्नरसस्य आमतुल्यता अथवा मधुरतर अन्नरस उपलिप्ते अन्नवः सोतसि सर्व एव अन्नरसो मधुरतरो निष्पद्यते। कफवर्धक आहार तथा अध्यषण करने के वजह से या काल विरुद्ध भोजन करने के वजह से बहु विकार उत्पन्न करने वाला अग्नि व्यापत्ति होती है इनसे, और अग्नि व्यापत्ति होकर बहु विकार उत्पन्न करने वाला और आम के तुल्य गुण जैसा अन्नरस उत्पन्न होता है, इसलिए इसे मधुर अन्नरस कहा है। दूसरा अर्थ ये बोला है अथवा मधुरतर अन्नरस उपलिप्ते अन्नवः स्रोतसि सर्व एव अन्नरसो मधुरतरो निष्पद्यते। अन्नवः स्रोतस जो है वो मधुरतर अन्नरस उपलिप्त होने के वजह से सर्व अन्नरस जो है वह मधुरतर निर्माण होता है। दूसरे और संहिताओं के बारे में देखेंगे तो दूसरे हेतु में चरक ने बताया है तद अतिस्थौल्यम अतिसंपूर्णात् गुरु मधुरषि तस्निग्ध उपयोगात् अव्यायामात् अव्यवायात् दिवास्वप्नात् हर्ष नित्यत्वात् अचिंतनात् विज स्वभावात् च उपजायते। अतिस्थौल्य क्यों होता है? अतिसंपूर्ण के वजह से, ज्यादा खाने के वजह से। गुरु आहार मधुर रसात्मक आहार, शीत गुणात्मक आहार, स्निग्ध आहार का अति उपयोग तथा अव्यायाम व्यायाम न करना, अव्यवाय मैथुन न करना, दिन में नींद लेना तथा हर्ष नित्यत्वात् अचिंतनात् सदैव हंसी मजाक से रहना और चिंता नहीं करना तथा विज स्वभावाच्च उपजायते। चरक ने यह बहुत इंपॉर्टेंट चीज कही है, आहार हेतु के साथ में चरक ने ये बीज स्वभाव ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज कही है। तो बीज स्वभावाच्च उपजायते मेदो दृष्टिया च स्थौल्यम, स्थौल्य जो है वो मेद की दृष्टि से उत्पन्न होता है। कार्श और स्थौल्य दोनों ही रस निमित्त होते हैं। रस निमित्तम एवं स्थौल्यम कार्शम च तत्र श्लेष्मल आहार से विनो अध्यशनशीलस्य अव्यायामिनो दिवा स्वप्नरतस्य च आम एव अन्नरसो मधुरतरश्च शरीरम अनुक्रामन अतिस्नेहान मेदो जनयति तद अतिस्थौल्यम आपादयति। कफवर्धक आहार सेवन करने वाले तथा अध्यसन करने वाले जो व्यक्ति है, जो व्यायाम नहीं करते हैं, दिन में सोते रहते हैं, इनमें मधुरतर आम अन्नरस उत्पन्न होता है और वह संपूर्ण शरीर में जाकर स्नेह की वृद्धि होकर मेद को उत्पन्न करता है और अतिस्थौल्य उत्पन्न होता है। यह सुश्रुत ने अतिस्थौल्य की या मेदोरोग की हेतु बताए हैं और संप्राप्ति बताई है। शॉर्ट में हमने देखा है मेदो व सोतस का मूल स्थान है वृक्क और वपावः, लेकिन यहाँ पर वृक्क जो कहा गया है उसके बारे में हम अगर सोचेंगे तो मिलता है मेदो वहनाम सोतसाम बुक्को मूलम वपावहनम च। बुक्क यह शब्द आया है, वपावहन तो हम जानते हैं ओमेंटम को कहते हैं, यहाँ पर जो बुक्क है ये बुक्क शब्द का अर्थ है स्तनांतर प्रदेश, जहां पर हमको मेदो वृद्धि के बाद वहां पर मेद की संजीति दिखती है, तो ये मेद परीक्षण स्थान है। अतः इसको यहाँ पर बुक्क लेने से अच्छा जो पाठ भेद है बुक्क ये लेना मुझे ज्यादा उचित लगता है। दृष्टि हेतु मेद की बताई है अव्यायाम दिवा स्वप्नात् मेद्यानाम च अतिभक्षणात् मेदोवाहिनी दुष्यन्ति वारुण्याश च अतिसेवनात्। व्यायाम नहीं करना, दिन में नींद लेना, मेदोवर्धक पदार्थ का अधिक सेवन करना और वारुणिका या मद्य का सेवन अधिक करना, इससे मेदोवसोतस दुष्ट होते हैं। मेदो रोग या अतिस्थौल्य यह संतर्पण जन्य व्याधि है, तो संतर्पण के जो हेतु है वो भी सब मेदोवसोतस की दृष्टि के हेतु है। सो संतर्पण हेतु में संतर्पति यह स्निग्धै ही मधुरै ही गुरु पिच्छिलै ही, जो जो पदार्थ स्निग्ध गुण के मधुर रस के गुरु गुण के और पिच्छिल गुण के होते हैं वो सब संतर्पण करने वाले होते हैं।
वो कौन है? नवान्नैः नवमद्येश्च मांसैश्च अनुपवारिजैः, नया धान्य, नया अनाज, नया मद्य तथा अनुप और जलचर मांस, गोरसैः गाय का दूध, गौड़िकैः गुड़ के पदार्थ, गौड़िकैश्च अन्नैः तथा गुड़ से बने हुए पदार्थ, पौष्टिकैः पिष्टमय पदार्थ, इनका अतिमात्र सेवन करने वाले व्यक्ति, चेष्टा द्वेषी जो हलचल करने में व्यायाम करने का द्वेष करते हैं या बिल्कुल नहीं करते हैं, दिवा स्वप्न शय्या आसन सुखे रतः, जो व्यक्ति दिन में सोना या बिस्तर पे पड़े रहना या बैठे रहना ये सब जो करते रहते हैं, उनमें रोगाः तस्योपजायन्ते संतर्पण निमित्तजः, इनमें संतर्पण निमित्तज रोग उत्पन्न होते हैं। यह चरक ने सूत्र स्थान अध्याय 23 में संतर्पण के हेतु बताए हुए। अब ये अव्यायाम जिसे हम सेडेंटरी लाइफ कह सकते हैं, दिवा स्वप्न यानी कि डे स्लीपिंग पर्टिकुलरली आफ्टर लंच, मधुर अन्न रस जिसे हम कार्बोहाइड्रेट्स और एनी काइंड ऑफ शुगर कह सकते हैं, अति संपूर्ण यानी एक्सेस डाइट या ओवर ईटिंग, गुरु आहार हैबिट टू डाइजेस्ट फूड, स्निग्ध आहार फैटी डाइट, बीज स्वभाव जेनेटिक्स, अध्यसन जिसे हम बिंज डाइट या स्नैकिंग की आदत कह सकते हैं, और वारिनी अल्कोहल, वारुणी का ग्रंथोक्त अर्थ होता है ताड़ी या खजूरी, इस प्रकार के जो मध्य है उनको वारुणी कहते हैं। अभी थोड़ा सा हम बेसिक्स के ऊपर जाएंगे। बेसिक्स में हम देखेंगे तो हमारा जैसे कि थर्मोजेनेसिस या टेम्परेचर कंट्रोल का जो रेगुलेटर है वो जैसे हाइपोथैलेमस है, तो हाइपोथैलेमस आल्सो इट इज अ मास्टर रेगुलेटर ऑफ एनर्जी मेंटेनेंस। तो वेट का रेगुलेशन कैसे होता है कि जो ये मैंने यहाँ पर सीसॉ दिखाया है जहां पर एनर्जी इनटेक और एनर्जी एक्सपेंडिचर इसका बैलेंस होता है और वेट मेंटेन रहता है। सो ओबेसिटी इज अ डिसऑर्डर ऑफ एनर्जी होमियोस्टेसिस इन टर्म ऑफ फूड इनटेक एंड एनर्जी एक्सपेंडिचर दैट इज टू लार्ज टू बी डिफेंडेड बाई द हाइपोथैलेमिक रेगुलेशन ऑफ BMR। हाइपोथैलेमस जिसको BMR को रेगुलेट करता है, अगर हमारा फूड इनटेक या बहुत ही ज्यादा हो रहा है, जिसकी हमारी कैपेसिटी है उससे ही ज्यादा हो रहा है, तो ओबेसिटी डेवलप होती है। अ कंटिन्यूड स्मॉल डेली पॉजिटिव एनर्जी बैलेंस ऑफ ओनली 50 किलो कैलोरी वुड लीड टू वेट गेन ऑफ अप्रोक्सिमेटली 20 किलोग्राम ओवर 10 ईयर्स। If physical activity decreases with age but food consumption is more, BMR tends to fall and weight increases throughout adult life. There are three ways of energy expenditure. One is a resting metabolic rate. This is called as RMR. Lean body mass agar jyada ho to resting metabolic rate jyada rehta hai. एक्सरसाइज करने से हमारा मसल मास बढ़ता है तो रेस्टिंग मेटाबॉलिक रेट ज्यादा रहता है, और सेडेंटरी लाइफ जो जीने वाले लोग होते हैं उनमें फैट मास ज्यादा होता है तो उनमें RMR या रेस्टिंग मेटाबॉलिक रेट कम होता है। सो कंपेयर टू फैट मसल लूज मोर एनर्जी, सो मस्कुलर पर्सन में रेस्टिंग मेटाबॉलिक रेट ज्यादा रहेगा, और हमारी 60-75% एनर्जी एक्सपेंडिचर होती है RMR में। सेकंड है थर्मिक इफेक्ट ऑफ फूड, इट इज 5-10%। सो एनर्जी नीडेड टू डाइजेस्ट एब्सॉर्ब ट्रांसपोर्ट एंड मेटाबोलाइज फूड, दिस इज 5-10% एनर्जी एक्सपेंडिचर यहाँ होता है। नेक्स्ट इज थर्मिक इफेक्ट ऑफ एक्टिविटी, दिस इज 20-35%, जो कि हम रेगुलर हमारे वर्क करते हैं एक्सरसाइज करते हैं इसमें अमाउंट ऑफ एनर्जी एक्सपेंडेड अबव रेस्टिंग मेटाबॉलिक रेट टू अचीव अ पर्टिकुलर टास्क। सो रिमेंबर जस्ट ओवर ईटिंग इज नॉट द कॉज बट कॉम्प्लेक्स जेनेटिक न्यूरोनल एंड हार्मोनल मैकेनिज्म रेगुलेट्स फीडिंग एंड फास्टिंग बिहेवियर। अनदर हाइपोथेसिस इज लाइपोस्टैट हाइपोथेसिस। सो Already we know hypothalamus is a master regulator of energy maintenance. When body weight becomes less or more than set point, body senses it and tries to keep weight at level.
And when there is a defect in lipostat mechanism, obesity, one can cause obesity or obesity can happen. Second is neurohumoral control. We know leptin is a hormone which is secreted by adipocytes. It carry message that fat reserve is sufficient. And whenever mass of adipose tissue increases, leptin secretion increases and it stimulates oxidation of fat cells. There are two types of neurons here, anorexogenic neurons and orexogenic neurons. Orexogenic neurons, stimulation can cause eating more. So leptin positively stimulates anorexogenic neurons and negatively stimulates orexogenic neurons. So leptin decreases our appetite. And mutation in gene about leptin can cause us obesity. बहुत बार हम विचार करते हैं, हम कम खाते हैं, हम एक्सरसाइज करते हैं, फिर भी वेट हमारा कम नहीं हो रहा है. सो इसके पीछे ये सब पैथोलॉजी है, इसका विचार हमको करना पड़ेगा. लेप्टिन जैसा ही दूसरा हार्मोन है ग्रेलिन, एंड ग्रेलिन इज कॉल्ड एज एपेटाइट हार्मोन. लेप्टिन के विरुद्ध इसका कार्य, इट्स कॉजेस हंगर रिस्पॉन्स. ग्रेलिन इंक्रीजेस गैस्ट्रिक मोटिलिटी, इट इंक्रीजेस गैस्ट्रिक एसिड सिक्रेशन. ग्रेलिन इज लोकेटेड एट एक्स सेल्स ऑफ स्टमक फंडस. इंड्यूसर ऑफ ग्रेलिन इज हाइपोग्लाइसीमिया एंड लो बॉडी वेट. An inhibitor of ग्रेलिन is stomach distension. Stomach full हो जाता है तो ग्रेलिन का secretion कम हो जाता है, हमारी भूख जो है वो कम हो जाती है. So ये जो basic मैं बता रहा हूं, ये आगे आगे धीरे धीरे ये काम आने वाला है. Now we are living in obesogenic environment. It encourages people to eat more and exercise less. There is availability of cheap and heavily marketed energy rich foods where there is added sugar and trans fats. Attractive and effective marketing of fast food is there. Today in our plate, portion size is increased. Loss of regular meals and snacking and grazing is increased. There is increase in labor saving devices, for example elevators, remote controls, mixers, grinders, washing machines. Increase in passive transport, for example cars and two wheelers. Decreased walking to school, work or other places. Decreased sports activity in schools and colleges. More time is spent on computers, television, mobile games, and sedentary work job profile है हमारा, sitting work है हमारा आजकल job profile में, maximum लोगों का sedentary हो रहा है. And we know prolonged sitting is dangerous for health. So remember, human body is built to move, not made to sit. और हम यही भूल रहे हैं कि हमारे पैर चलने के लिए हमें दिए हुए. सो जस्ट वी आर गोइंग थ्रू ब्रीफ इंट्रोडक्शन अबाउट एंडोक्राइन फंक्शंस ऑफ एडिपोज टिश्यू. एडिपोज टिश्यू से लेप्टिन एडिपोनेक्टिन सीक्रेट होते हैं. सो लेप्टिन डिक्रीजेस एपेटाइट, इट इंक्रीजेस मेटाबॉलिक रेट. सो रेजिस्टेंस टू लेप्टिन इज एसोसिएटेड विद ओबेसिटी. Adiponectin increases fatty acid uptake into muscles and liver. It increases insulin sensitivity. Adiponectin is called as fat burning molecule. So level of adiponectin decreases with increase in obesity. Some facts. Men get weight at the age of 29 to 35. And female get weight at the age of 45 to 49, that is menopausal age. Or pregnancy jitni jyada hoti hai, utna weight put on hone ke chances bhi jyada hote hai. There is familial tendency. It is not just
only due to genes, but it may be food habits like sweets, fats, refined foods. मतलब family tendency, मतलब एक family में खान पान की जो आदतें हैं वो एक जैसी हो सकती है, उसके वजह से भी किसी फैमिली में obesity रन होती है. Even fat cell numbers are also inherited. Maternal nutrition can impact obesity. The early fetal environment is important for later life metabolic health. So आपने देखा है ना शुक्राशोणित प्रकृति काल गर्भाशय प्रकृति. So ये the early fetal environment is important for later life metabolic health. So mother's diet during pregnancy and lactation affects your weight. So early environment is important for your later life health. So in 40 to 70% cases, heredity is the cause in obesity. Lean parents have lean child and obese parents have obese child. We are hearing now the concept epigenetics. This is interaction between genes and environment. So there are genetical mutations which are causing obesity. So one theory, evolution and obesity, I want to highlight this. Our body is evolutionary trained to store excess calorie as fat in adipose tissue. It's our survival strategy. In ancient era, food was not easily and readily available. There was struggle for getting food. Starvation was common. So whenever food gets available, body tends to store it for future. So इसीलिए जब जब फूड अवेलेबल होगा उसको फैट में कन्वर्ट करो और स्टोर करो. ये हमारा जीने के लिए ये स्ट्रेटेजी बॉडी ने अडॉप्ट इवोल्यूशनरी की हुई है. इसीलिए एज एज एडवांसेस ब्रेन नोज दैट नाउ द पर्सन कैन नॉट डू मच एफर्ट्स टू गेट फूड एंड स्टोर्स मोर इन द फॉर्म ऑफ एनर्जी दैट इज फैट. सो बेसिकली वी आर हंटर गैदरर्स. हम फूड खोजने जाते थे रोज. तो ये इवोल्यूशन जो है ये हमारी ओबेसिटी में इंपॉर्टेंट फैक्टर है. दीज आर द सेकेंडरी कॉजेस ऑफ वेट गेन, दैट इज हाइपोथायरॉइडिज्म, कुशिंग सिंड्रोम, इंसुलिनेमा, हाइपोथैलेमिक ट्यूमर्स और इंजरीज, ड्रग्स लाइक एंटीसाइकोटिक, एंटीडिप्रेसेंट, ग्लूकोकॉर्टिकॉइड्स, बीटा ब्लॉकर्स, प्रिगाबालिन, सोडियम वैलप्रेट एक्सेट्रा. Or some syndromes of obesity with hypogonadism and mental retardation, that is Prader-Willi syndrome, Lorenz-Bundedel syndrome, etc. So we are not dealing today for secondary causes of weight gain. Now samprapti, pathogenesis ke, ab hum hetu dekhe, kuch basic concepts dekhe, ab hum samprapti ke vishay mein dekhenge. आयुर्वेद में संप्राप्ति जो है वो मार्गावरोध जन्य संप्राप्ति बोली है, और ये संतर्पणोत्थ व्याधि कहा. मेदसा अवृत्त मार्गत्वात् पुष्यन्तन्येन धातवः, मेद के कारण मार्ग अवरोध होने के वजह से अन्य धातुओं का पोषण होता नहीं है, केवल मेद की ही वृद्धि होती है. तस्य हि अतिमात्र मेदस्विनो मेद एव उपचीयते न तथा इतरे धातवः. मेदो रोग में केवल मेद की वृद्धि होती है, अन्य धातुओं की वृद्धि होती ही नहीं है. सो दिस इज एडिपोसाइट, नॉर्मल एडिपोसाइट, दिस इज हाइपरट्रॉफिड एडिपोसाइट वेयर ओबेसिटी. सो इस हाइपरट्रॉफिड एडिपोसाइट से काफी ज्यादा कुछ एडिपोकाइंस निकलते हैं, जैसे लेप्टिन है ज्यादा निकलता है, वो बताता हूं मैं आगे. TNF अल्फा है या इंफ्लेमेटरी इंफ्लेमेशन क्रिएट करता है. इंटरल्यूकिन 6 है, IL-37 है, एडिपोनेक्टिन कम होता है. रेजिस्टेंस जो है वो मैक्रोफेजस से आता है. सो मैक्रोफेज जो है वो रेजिस्टेंस से क्रिएट करते हैं. यहाँ पर फिर से मैंने ये नॉर्मल एडिपोसाइट्स और एडिपोस टिश्यू दिखाया है, और ये हाइपरट्रॉफिड एडिपोस टिश्यू दिखाया है जहां पर ये इम्यून सेल्स ज्यादा रिक्रूट होते रहते हैं, और इसलिए थोड़ा सा इन्फ्लेमेशन जो है प्रो इन्फ्लेमेटरी एडिपोकाइंस का सिक्रेशन बढ़ता है. सो फिर से इसको रिपीट करता हूं थोड़ा सा अलग वे से. नॉर्मल एडिपोसाइट्स है, एक्सेस एनर्जी इनटेक हुआ, एडिपोसाइट हाइपरट्रॉफिक हो गए. सो देयर इज इंपेयर्ड लिपिड मेटाबॉलिज्म, देयर इज अल्टर्ड एडिपोकाइन सिक्रेशन, इम्यून सेल इन्फिल्ट्रेशन जो रेड कलर में मैंने दिखाया, इन्फ्लेमेशन होती है, इंसुलिन रेजिस्टेंस बढ़ता है, मसल्स में लिपिड एक्यूमुलेशन होता है,
इंसुलिन रेजिस्टेंस बढ़ता है पेशेंट में, लिपिड स्पिल ओवर सिस्टमिक सर्कुलेशन होता है, देन लिपिड एक्युमुलेशन इन लीवर, देयर इज इन्फ्लेमेशन इन लीवर, इंसुलिन रेजिस्टेंस होता है और लो ग्रेड इन्फ्लेमेशन सिस्टमिक डेवलप होती है. वन हाइपोक्सियाथेसिस जस्ट आई एम गोइंग टू हाईलाइट, दिस इज नॉर्मल एडिपोसाइट. इसमें ब्लड जो एडिपोस टिश्यू है नॉर्मल, इसमें ब्लड वेसल्स एडिक्वेट है, सेल का आकार बढ़ रहा है, तो धीरे धीरे जैसा जैसा सेल का आकार बढ़ रहा है हाइपरट्रॉफी हो रही है, एडिक्वेट जो ब्लड वेसल्स है वो इनएडिक्वेट हो रहे हैं, कम हो रहे हो, उसकी वजह से एज एंजियोजेनेसिस इज नॉट सफिशिएंट टू प्रोवाइड ऑक्सीजन रिक्वायरमेंट ऑफ टिश्यू, देयर इज मैक्रोफेज इनफिल्ट्रेशन, देयर इज इन्फ्लेमेशन एंड क्रॉनिक हाइपोक्सिया अफेक्ट एडिपोस टिश्यू, इन्फ्लेमेशन एंड मेटाबॉलिज्म. सो दो प्रकार हमें देखेंगे, वेरिएंट देखेंगे कि ओबेस विथ माइल्ड मेटाबॉलिक डिसफंक्शन जिसमें क्लस्टर ऑफ इन्फ्लेमेटरी सेल्स टी सेल्स कुछ प्रमाण में दिखेंगे, मैक्रोफेजेस कुछ प्रमाण में दिखेंगे, इन्फ्लेमेशन कुछ प्रमाण में दिखेंगे, मेटाबॉलिक कंट्रोल कम होते जाता है, और जब फुल मेटाबॉलिक डिसफंक्शन आ जाता है तो इन्फ्लेमेशन काफी ज्यादा बढ़ी हुई दिखती है, मेटाबॉलिक कंट्रोल कम होते जाता है, वैस्कुलर फंक्शन कम होता है. इसीलिए जब हम सीआरपी लेवल देखते हैं तो पर्टिकुलरली हाई सेंसिटिव सीआरपी, तो ऐसा मेटाबॉलिक डिसफंक्शन जिनमें होता है तो एचएससीआरपी उनमें बढ़ा हुआ दिखता है. सो नॉन अल्कोहलिक स्टेटो हेपेटाइटिस जिसके वजह से सिरोसिस होता है, उसकी जस्ट इन शॉर्ट ओबेसिटी में जो पैथोलॉजी होती है इसको हम समझ लेंगे. दिस इज फिर से ये एडिपोज टिश्यू नॉर्मल, दिस इज हाइपरट्रॉफिड, इम्यून सेल्स सर्क्यूलेट होते हैं, एडिपोसाइट डिसफंक्शन होता है, इंसुलिन रेजिस्टेंस बढ़ता है, लाइपोलाइसिस बढ़ता है, एडिपोनेक्टिन कम, लेप्टिन ज्यादा, फ्री फैटी एसिड ज्यादा, साइटोकाइंस इंटरल्यूकिंस एडिपोकाइंस ज्यादा होते हैं, फैट डिपोजिशन होता है ऑर्गन्स में पर्टिकुलरली लीवर में, ग्लूकोटॉक्सिसिटी लाइपोटॉक्सिसिटी डेवलप होती है, और इन्फ्लेमेशन और हीलिंग क्रॉनिकली चलती है, और यहाँ पर सिरोसिस डेवलप हो सकता है. डायबिटीज मेलिटस और ओबेसिटी तो बहुत नजदीकी संबंध है क्योंकि मेरी दृष्टि से ही प्रमेह उत्पन्न होता है. रिमेंबर इन टाइप 2 डायबिटीज मेलिटस पेशेंट दे आर ऑलवेज डिसलिपिडेमिक इवन इफ देयर ब्लड शुगर कंट्रोल इज गुड. सो डायबिटीज मेलिटस में इंसुलिन डेफिशिएंसी दिखती है, और देयर इज डायबिटीज इज नॉट जस्ट डिसीज ऑफ इंपेयरमेंट ऑफ कार्बोहाइड्रेट मेटाबॉलिज्म, बट इट इज ऑल्सो डिसीज ऑफ इंपेयरमेंट ऑफ कार्बोहाइड्रेट एंड लिपिड मेटाबॉलिज्म. देयर इज इंक्रीज लाइपोलाइसिस, डिक्रीज लाइपोप्रोटीन लाइपेज एक्टिविटी, एंड वहां पर फ्री फैटी एसिड्स का लेवल जो है ब्लड में हाई लेवल का रहता है, और देयर इज डिक्रीज कैटाबॉलिज्म ऑफ काइलोमाइक्रोन एंड VLDL, मींस दे आर अनेबल टू लोड ट्राइसाइल ग्लिसरॉल इनटू एडिपोस टिश्यू एंड देयर लेवल्स आर हाई इन ब्लड. सो मेरी दृष्टि और प्रमेह का हम यहां पर नजदीकी संबंध जान लेते हैं. अभी ओबेसिटी के कई सारे कॉम्प्लिकेशंस में कैंसर रिस्क बढ़ती है बताया है. क्यों बढ़ती है? सो टू मच बॉडी फैट रिजल्ट्स इन्फ्लेमेशन, एक्सेस बॉडी फैट रिजल्टिंग इन्फ्लेमेशन कॉजेस बॉडी टू प्रोड्यूस एक्सेस इंसुलिन, फैट सेल प्रोड्यूस एस्ट्रोजन, सो इन्फ्लेमेशन प्लस एक्सेस इंसुलिन प्लस एक्स्ट्रा एस्ट्रोजन, देयर इज इंक्रीज इन सेल डिविजन, एंड रैपिड सेल डिविजन कॉजेस डीएनए डैमेज, एंड दिस डीएनए डैमेज कैन क्रिएट कैन रिजल्ट इन कैंसर. सो दिस इज द कॉज ऑफ कैंसर इन ओबेस पीपल. सो मेदो रोग का जो लक्षण है ग्रंथ में बताया है, मेदस्तु चियते तस्मात् अशक्तः सर्वकर्मसु क्षुद्र श्वास तृषामोह स्वप्न कथन साधनैः युक्तः क्षुत्स्वेद दौर्गन्धेर अल्प प्राणो अल्प मैथुनः मेदस्तु सर्वभूतानां उदरेषु अस्थिषु स्थितम् अत एवोदरे वृद्धि प्रायो मेदस्विनो भवेत्. मेदस्तु चियते तस्मात्, ये ओबेस पर्सन जो है इनमें सिर्फ मेद की वृद्धि होती है और वो सभी कर्म करने में अशक्त होते हैं. इनमें क्षुद्र श्वास, तृष्णा, मोह, अत्यधिक निद्रा, क्रथन, अंगसाद ये लक्षण होते हैं. इनमें क्षुधाधिक्य होता है, स्वेदाधिक्य होता है, शरीर दुर्गंधित्व होता है, प्राण शक्ति कम होती है, मैथुन शक्ति कम होती है, और सर्व प्राणी मात्र में मेद जो है वह उदर और अस्थि में स्थित होता है. अतः प्रायः मेदस्वी व्यक्तियों में उदर पर वृद्धि दिखती है.
अब इसको मैंने जो हाईलाइट किया है इसमें एक पाठ मिलता है श्लोक का, उदरेशु अस्थिषु स्थितम से अलग उदरेशु व्यवस्थितम, उदर में स्थित है। दूसरा एक पाठ मिलता है उदरेशु अन्वस्थिषु स्थितम, अन्वस्थि में स्थित है। अब उदर में तो हमें पता है ओमेंटम है, वपावर है, और अस्थियों में बोन में भी तुमको मालूम है येलो बोन मैरो होता है, उसमें एडिपोसाइट्स रहते हैं। सो समझ लेते हैं इन श्लोक का अर्थ। सर्व कर्मसु अशक्ता मीन्स देयर इज फिजिकल कैपेसिटी कम होती है, क्षुद्र श्वास मीन्स डिस्पनिया विद माइल्ड एग्जर्शन, तृष्णा बढ़ती है एक्सेस थर्स्ट, मोह मीन्स कंफ्यूजन, स्वप्न एक्सेस स्लीप पर्टिकुलरली डे टाइम स्लीपिनेस, क्रथन मीन्स देयर इज स्पेल्स ऑफ एपनिया, साधन मीन्स लैसिट्यूड, क्षुधा अधिक्य मीन्स एक्सेस हंगर, स्वेद अधिक्य मीन्स एक्सेस स्वेटिंग, शरीर दौर्गंध मीन्स बैड बॉडी ओडर, अल्प प्राण मीन्स वाइटल पावर कम होती है, अल्प मैथुन मीन्स रेड्यूस्ड सेक्स डिजायर। क्रथन शब्द को थोड़ा सा समझ लेते हैं। क्रथन शब्द यानी उसका अर्थ होता है अकस्मात उच्छ्वास अवरोधः, कुछ लोग इसे कंठ घुरघुर कहते हैं, दिस इज एपनिक पॉज। इट कैन बी कंपेयर्ड विद पिक्विकियन सिंड्रोम और इट इज ऑल्सो कॉल्ड एज ओबेसिटी हाइपोवेंटिलेशन सिंड्रोम। इट इज कैरेक्टराइज्ड बाई ओबेसिटी, हाइपरकैपनिया, ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया, साइनोसिस, पॉलीसाइथेमिया, हाइपोक्सिया एंड हाइपरसोमनोलेंस। सो इट कंसिस्ट ऑफ टायर्ड ऑफ ओबेसिटी, स्लीप डिसऑर्डर ब्रीदिंग एंड क्रॉनिक हाइपरकैपनिया ड्यूरिंग वेकफुलनेस इन द एब्सेंस, इंपॉर्टेंट चीज, इन द एब्सेंस ऑफ other known causes of hypercapnia. So this Krathan means Pickwickian syndrome. मेद की वृद्धि लक्षण हमें हमने देखे, मेद स्निग्धांगताम उदर पार्श्व वृद्धिम काश स्वासादिन दुर्गंधिम च, काश स्वासादि लक्षण दुर्गंधित्व, शरीर स्निग्ध दिखता है, उदर और पार्श्व में वृद्धि होती है। अष्टांग हृदय कारण अल्पेपि चेष्टिते श्वासम स्फिक्स तनोदर लंबनम कहा है, स्फिक्स तन और उदर का लंबन लटकते रहते हैं और थोड़े से भी श्रम किया तो डिस्निया या हाइपरकैपनिया होता है पेशेंट को। मेध दृष्टि लक्षण हमने ग्रंथ में देखे हैं, दैट इज निंदितानि प्रभेहानाम पूर्व रूपानि यानी प्रभेह के पूर्व रूप दिखते हैं। सुश्रुत ने ग्रंथि वृद्धि गलगंड अर्बुद मेदुज ओष्ठ प्रकोप मधुमेह अतिस्थौन अतिस्वेद आदि मेदो दोष लक्षण बताए। ये प्रमेह के पूर्व रूप है जो हमें सबको मालूम है, ये सब मेदो दृष्टि में मिलती है, मिलते ही है, तो इसे मैं अभी ओमिट करता हूं, वी ऑल नो दिस। क्षुधा अधिक्य क्यों होता है, क्षुधा अधिक्य क्यों होता है? अब मैंने बताया कि लेप्टिन जो है वो एनोरेक्सियोनिक न्यूरॉन को स्टिमुलेट करता है और ओबेसिटी होती है, लेप्टिन सिक्रीशन बढ़ता है, तो लेप्टिन सिक्रीशन बढ़ने के बाद तो एनोरेक्सिया होना चाहिए, लेकिन क्षुधाधिक्य क्यों होता है? सो उसका कारण हम समझ लेंगे कि सैचुरेटेड फैटी एसिड्स इन्फ्लेमेशन बढ़ता है, लेप्टिन रेजिस्टेंस बढ़ता है और लेप्टिन रेजिस्टेंस बढ़ने के कारण इंक्रीज लेप्टिन सिक्रीशन होता है। सो लेप्टिन सिक्रीशन बढ़ने के बावजूद भी लेप्टिन रेजिस्टेंस के वजह से वो हाइपोथैलेमस तक वो सिग्नल जो है वो पहुंचते नहीं है और हाइपोथैलेमस क्या जान लेता है कि हाई लेवल ऑफ लेप्टिन होने के बावजूद भी वो इट इंटरप्रिटेटेड एज लो लेवल ऑफ लेप्टिन एंड बॉडी क्रिएट्स स्टार्वेशन रिस्पॉन्स, वहां पर स्टार्वेशन रिस्पॉन्स आता है और इसलिए पेशेंट सदैव उसको भूख लगती है, इसलिए लेप्टिन ज्यादा होने के बाद भी क्षुधाधिक्य रहता है। इट इज नॉट due to leptin deficiency but it is due to leptin resistance. So atisthul ki definition hamare granth mein batai hai, medo mansati vriddhatva chalaspik udarastana ayatha upachay utsaho naro atisthul uchate. Kisko bolenge atisthul, kisko bolenge jisme med aur mans ki ativriddhi hone ke karan sphik udar aur stan ye chal hote hain aur utsah ki kami hoti hai, sharir ka upachay jo hai, body ka tone jo hai, posture jo hai वो व्यवस्थित नहीं होता है, उसको हम अतिस्थूल कहते हैं। ये क्वालिटेटिव डेफिनेशन होगी। अब हमको क्वांटिटेटिव डेफिनेशन चाहिए जो कि हमें मॉडर्न पैरामीटर्स से हमको मिलती है। हम कॉमनली कुछ
पैरामीटर्स यूज करते हैं, दैट इज वन इज ब्रोकास इंडेक्स वेयर हाइट इन सेंटीमीटर माइनस 100 इज नॉर्मल वेट. अनदर कॉमनली यूज इज बॉडी मास इंडेक्स वेयर वेट इन केजी अपॉन हाइट इन मीटर स्क्वायर. So its reference range is 18.5 to 24.9 kilogram per meter square. So to whom we can say overweight, that is BMI of 25 to 29.9 kilogram per meter square is overweight. Obese is more than 30. Class 1 obese is BMI 30 to 34.9. Class 2 obese is 35 to 39.9. And class 3, which is called as morbid obese, that is BMI 40. This is European parameters. In our India, our cutoff BMI is 22.99, that is 23. So, hum 25 ko hi obese kehte hai, aur 25 to 30 class 1 obese kehte hai, 30 to 35 hum class 2 obese kehte hai, aur more than 35 hum class 3 obese kehte hai. So, Indian parameters are somewhat low. But remember, BMI is just BMI just measures body weight and height. It's not accurate measure of fat, because कुछ हम examples देते हैं. Athletes tend to have higher BMI compared to non-athletes due to increased muscularity and not increased body fat. Athletes में muscle mass काफी अच्छा रहता है, इसलिए उनको body fat से अलावा उनका मस्कुलरिटी की वजह से बीएमआई ज्यादा रहता है. एट द सेम बीएमआई वुमन टेंड टू हैव मोर फैट देन मेन वुमन टेंड टू हैव मोर फैट देन मेन. एट द सेम बीएमआई ओल्डर पीपल हैव मोर फैट कंपेयर टू यंगर पीपल. सो बीएमआई इज नॉट एक्यूरेट. सो हम दूसरे पैरामीटर भी यूज करते हैं, जिसमें हम वेस्ट सर्कमफेरेंस यूज करते हैं, जिसमें मॉडरेट ओबेसिटी कहते हैं कि अगर मोर देन 94 सेंटीमीटर अगर वेस्ट सर्कमफेरेंस है मेल में तो मॉडरेट ओबेसिटी है, और मोर देन 80 सेंटीमीटर वेस्ट सर्कमफेरेंस है तो मॉडरेट ओबेसिटी है. मोर देन 102 सेंटीमीटर फॉर मेल हाई ओबेसिटी कह सकते हैं, एंड मोर देन 88 सेंटीमीटर फॉर फीमेल वेस्ट सर्कमफेरेंस हाई है, ओबेसिटी ज्यादा है. बट व्हेन बीएमआई इज मोर देन 35, रिमेंबर दिस, व्हेन बीएमआई इज मोर देन 35 वेस्ट सर्कमफेरेंस इज डिफिकल्ट टू मेजर, बिकॉज द वेस्ट डिसेंड्स अंडर ग्रेविटी. So, 35 के बाद BMI होगा तो वेस्ट सर्कमफेरेंस नापने में कोई मतलब नहीं. देन दूसरा पैरामीटर है वेस्ट हिप रेशियो, जिसमें कि 0.95 के ऊपर होगा मेल में तो ओबेज में आता है, 0.8 के ऊपर होगा तो फीमेल में तो वो ओबेसिटी में आता है. नेक सर्कमफेरेंस भी हम काउंट कर सकते हैं, अगर 17 इंचेस से ज्यादा है तो मेल में तो ओबेज है, फीमेल में अगर 15 इंच से ज्यादा है तो ओबेज है, नेक सर्कमफेरेंस जितना ज्यादा है तो स्नोरिंग और स्लीप एपनिया के चांसेस और ज्यादा बढ़ते हैं. कुछ इन्वेस्टिगेशंस होते हैं ओबेसिटी देखने के लिए, जिसमें कि डायरेक्ट मेजर्स ऑफ बॉडी फैट में एक है एयर डिस्प्लेसमेंट प्लेथिस्मोग्राफी, गोल्ड स्टैंडर्ड मेजर भी कहा है उसमें, मोर देन 25 इन मेल्स एंड मोर देन 35 इन फीमेल्स. दूसरा जो है बायो इलेक्ट्रिक इम्पीडेंस और MRI. बायो इलेक्ट्रिकल इम्पीडेंस आजकल जिम में वगैरह देखे जाते हैं. थर्ड इज ड्यूअल, फोर्थ इज ड्यूअल एनर्जी एक्सरे एब्सॉर्प्शियोमेट्री, जिसमें कि टी स्कोर निकाला जाता है और शरीर में बॉडी में फैट प्रपोर्शन देखे जाते हैं. बट दीज मेजर्स आर नॉट अवेलेबल एवरीवेयर एंड फिजिबल इकोनॉमिकली टू. सो मेजर तो फिर हम ये यूज नहीं कर सकते, ये रिसर्च इंस्टीट्यूट्स में वगैरह यूज हो सकते हैं. तो हमको तो बीएमआई, एब्डोमिनल सर्कमफेरेंस, वेस्ट सर्कमफेरेंस ये कॉमनली, या डब्ल्यूएच वेस्ट हिप रेशियो ये कॉमनली हमें क्लिनिकली यूज करना. दूसरा हम क्लिनिकली हर्पेंडेंस कैलिपर्स से स्किन फोल्ड थिकनेस काउंट कर सकते हैं, जिसमें कि चार जगह पे ये काउंट कर सकते हैं, बाइसेप्स, ट्राइसेप्स, इलियाक रीजन और इंटरस्कैपुलर. यहाँ पर हम स्किन फोल्ड थिकनेस काउंट करके ये चारों का टोटलिंग करते हैं और फिर उसको वो ओबेज है या नहीं है उसका एक रेफरेंस चार्ट आता है, टेबल आता है, उस पर से हम बॉडी में फैट कितना होगा प्रपोर्शन ये देखते हैं. तो बॉडी फैट डिस्ट्रीब्यूशन फॉर सम कॉम्प्लिकेशंस ऑफ ओबेसिटी, द डिस्ट्रीब्यूशन रादर देन एब्सोल्यूट अमाउंट ऑफ एक्सेस एडिपोज टिश्यू इज इंपॉर्टेंट.
सिर्फ बॉडी में फैट होना ही जरूरी नहीं, तो उसका डिस्ट्रीब्यूशन कैसा है बॉडी में वो भी इंपॉर्टेंट है। तो हम कॉमनली दो टाइप की ओबेसिटी दिखते हैं, तीसरी एक और एक ओबेसिटी का क्लासिफिकेशन मैंने बताया है। फर्स्ट इज सेंट्रल ओबेसिटी, जिसको हम सेंट्रल सेंट्रिपेटल या एब्डोमिनल या विसरल या एंड्रॉइड या एप्पल शेप्ड ओबेसिटी बोलते हैं, जिसमें कि इंट्रा एब्डोमिनल फैट बढ़ता है। दूसरी टाइप की जो ओबेसिटी है जिसको पियर शेप्ड या जनरलाइज्ड और गायनॉइड ओबेसिटी बोलते हैं। एंड्रॉइड इसलिए कि ज्यादा ये मेल्स में दिखती है, गायनॉइड इसलिए कि जिसमें कि फीमेल में ज्यादातर दिखती है। सो गायनॉइड में सबक्यूटेनियस फैट एक्युमुलेशन जो होता है वो एक्सेस फैट ओवर हिप्स एंड थाइस। सुपीरियर और ट्रंकल ओबेसिटी जो है एक्सेस फैट डिपोजिशन ओवर फेस नेक अपर पार्ट ऑफ ट्रंक एंड लिम्स आर थिन, ये कुशिंग सिंड्रोम में मिलता है। सो कॉमनली ये दो प्रकार मिलते हैं, सेंट्रल और एब्डोमिनल और एंड जनरलाइज और पियर शेप और गायनॉइड ओबेसिटी। तो ये पिक्चर दिखाया मैंने, ये एप्पल शेप्ड एंड्रॉइड सेंट्रल ओबेसिटी, ये गायनॉइड पियर शेप्ड ओबेसिटी मेल में ज्यादातर फीमेल में ज्यादातर। लेकिन रिवर्स भी हो सकता है, मेल भी एप्पल शेप पियर शेप्ड रह सकते हैं और फीमेल भी एप्पल शेप्ड दिख सकती है, तो दोनों में मिलता है। बट कॉमनली मेल्स में टेंडेंसी जो है वो एब्डोमिनल फैट डिपोजिशन की फीमेल से ज्यादा होती है। So in android obesity, there is ectopic fat accumulation with impaired functions in liver, pancreas, skeletal muscles and cardiac muscles. The condition promotes type 2 diabetes, mellitus, metabolic syndrome and cardiovascular disease. The intra-abdominal fat drains into portal vein and from there directly to the liver. Thus, many factors released from adipose tissue, including free fatty acids, adipokines such as TNF-alpha, resistin are at higher concentration in the liver and muscles. It induces insulin resistance and promotes type 2 diabetes. So, android obesity is more dangerous than other type of obesity. मेदोरोग के अष्टदोष हमें मालूम है, that is अतिस्थूलस्य तावद् आयुषो ह्रासः जब उपरोथ कृच्छ्र व्यवायता दौर्बल्यम दौर्गन्यम स्वेदाबाध क्षुदति मात्रे पिपासाति योगशेति भवन्तो अष्टोदोषा। आयुष्य का ह्रास, दैट इज रिड्यूस लाइफ एक्सपेक्टेंसी, ओबेज में एवरेज लाइफ एक्सपेक्टेंसी 7 ईयर्स से कम होती है। जब उपरोथ मतलब उत्साह का कमी होना, दैट इज लॉस ऑफ एंथुजियाज्म। कृच्छ्र व्यवायता, डिफिकल्टी इन सेक्सुअल एक्ट। दौर्बल्य, वीकनेस। दौर्गंध, बैड बॉडी ओडर। स्वेदादि के एक्सेस स्वेटिंग, अतिक्षुधा एक्सेस हंगर एंड अतिदृष्णा दैट इज एक्सेस थर्स्ट। थोड़ा सा इसको एक्सप्लोर करते हैं। आयुष्य का ह्रास मतलब रिड्यूस्ड लाइफ एक्सपेक्टेंसी, जिसमें कि मेद की अधिक वृद्धि होने से अन्य धातु का पोषण ना होने की वजह से आयुष्य का ह्रास बताया गया है। हम थोड़ा सा प्रैक्टिकली देखेंगे तो कोमॉर्बिडिटीज बढ़ती है, कॉम्प्लिकेशंस बढ़ते हैं, इसलिए आयुष्य का ह्रास होता है। जब उपरोध, जब का अर्थ है उत्साह, एंथुजियाज्म कम होता है, ये शिथिलता, सुकुमारता और गुरुता के कारण होती है। इसमें थोड़ा सा ओबेस पर्सन में डिप्रेशन भी रहता है बिकॉज ऑफ लो सेल्फ एस्टीम, क्योंकि बॉडी पोस्चर बिगड़ने की वजह से लोगों में थोड़ा सा पेशेंट को खुद का सेल्फ एस्टीम कम होता है और उसकी वजह से भी लोगों में उसमें लॉस ऑफ एंथुजियाज्म रहता है डिप्रेशन के कारण, नर्वसनेस के कारण। दौर्बल्य, वीकनेस धातु वैषम्य के कारण होता है, दैट इज ड्यू टू एसोसिएटेड मेडिकल कंडीशंस लाइक डायबिटीज। दौर्गंध, बैड बॉडी ओडर। स्वेदाधिक्य, एक्सेस स्वेटिंग, दैट इज ड्यू टू दूषित मेद स्वभाव तथा अत्यधिक स्वेद की वजह से ये दौर्गंध और स्वेदाधिक्य आता है। व्यायाम असहत्व रहता है इनमें, इसलिए मेद स्वेदाधिक्य और दौर्गंध रहता है। सो रिमेंबर, पेशेंट्स हु आर ओबेस हैव मोर स्वेट ग्लैंड्स पर स्क्वायर इंच देन अ नॉन ओबेस पर्सन। An obese person has more overall body surface and reduced heat loss due to thick subcutaneous adipose tissue layer may lead to compensatory response by excess sweat production. So, इसलिए sweat production ज्यादा होता है। दूसरा, हम sweat production क्यों होता है ये भी कारण देखेंगे। Due to overweight, obese have to do significant physical effort to perform daily tasks and get overheated. And due to more sweating, bacterial overgrowth may occur in skin folds, armpits, groin area and it creates bad odor. Bacterial and fungal skin infections होने के chances इनमें बढ़ते हैं। ऐसा भी कहा गया है कि obese में have hydrogen and methane gas generated in more hydrogen and methane gas generated in their body.
नेक्स्ट अति क्षुधा एक्सेस हंगर, ये मैंने बताया लेप्टिन रेजिस्टेंस की वजह से होता है. अति तृष्णा एक्सेस थर्स्ट, इट मे बी ड्यू टू ओवर स्वेटिंग एंड एसोसिएटेड डायबिटीज मेलिटस. सो कोष्ठ में वायु की अधिक से सही तीक्ष्णाग्नि की वजह से अत्यधिक क्षुधा एवं तृष्णा होती है. कृच्छ विवाहिता जो है वो मेद से मार्गावरोध के कारण शुक्रालपता होने की वजह से होती है. सो इरेक्टाइल डिसफंक्शन जो होता है मेल में, इट इज मे बी ड्यू टू एथेरोस्क्लेरोसिस. फीमेल इनफर्टिलिटी इज एसोसिएटेड विथ ओबेसिटी. ओबेसिटी में फीमेल्स में इनफर्टिलिटी का प्रॉब्लम जो है मेल से ज्यादा मिलता है देखने को. नाउ मेल में टेस्टोस्टेरोन लेवल जो है वो कम मिलती है, एस्ट्रोजन लेवल इंक्रीज होती है मेल्स में, स्कॉटल टेम्परेचर एलिवेट हो सकता है, एंड ओबेसिटी डिस्टर्ब्स नॉर्मल एंडोक्राइन फंक्शन लीडिंग टू इरेगुलरिटीज इन ओव्यूलेशन, एंडोमेट्रियल डेवलपमेंट एंड एम्ब्रियो डेवलपमेंट इन फीमेल्स. सर्टेन एडिपोकाइंस हैव बीन इम्प्लिकेटेड इन रिड्यूसिंग फर्टिलिटी इन वुमेन एंड देयर इज इंक्रीज चांसेस ऑफ पीसीओएस इन वुमेन. ये मैंने जब जो स्टार्वेशन रिस्पॉन्स बताया उसमें से उसकी वजह से पेशेंट को क्षुधा ज्यादा लगती है. तो ऐसे में हम इसको अगर कैलोरी डिप्राइव करेंगे तो पेशेंट में कॉम्प्लिकेशंस बढ़ सकते हैं. सो कैलोरी डिप्रिवेशन इज नॉट अ गुड वे फॉर लॉन्ग टर्म ओबेसिटी कंट्रोल, क्योंकि अगर हमने रुग्ण को आहार नहीं दिया तो वो शरीर को खाता है. जैसे कि वन में वनदावर लगता है तो वो शरीर का वन का दहन करता है, वैसे स्थूल रुग्ण में होता है ये कहा गया. उपद्रव स्थूल रोगों रुग्णों में बताया है स्थूले स्यूर दुस्तरा रोग विसर्पाह सबगंधरा ज्वरातिसार मेहर्ष श्रीपदापची कामला मेदसा स्वेद दुर्गंधा जायंते जंतव अड़वा. ये कामला कहां से आया? रेयर कॉम्प्लिकेशन है, लेकिन ओबेसिटी में रुग्णों में, जिन रुग्णों में गॉल ब्लैडर स्टोन डेवलप होते हैं और उस गॉल ब्लैडर स्टोन की वजह से जब ऑब्स्ट्रक्शन डेवलप होता है तो ऐसे कंडीशंस में ऑब्स्ट्रक्टिव कामला उत्पन्न हो सकती है. ये इसको हमें नजर में रखना है या ध्यान में रखना है. सो मेदस्य अतीव समृद्धे सहसा एव अनिलादयः विकारान् दारुणान् कृत्वा नाशयन्त्याशु चीपितम्. विकारान् दारुणान् मतलब प्रमेह पीड़का ज्वर भगंधर विद्रदि वातरोगान् अन्यतमान्. सो विना प्रमेह अपि जायन्ते दुष्ट मेदसः. प्रमेह पीड़का बताई हुई है, हमें पता है कि ऑस्टियोआर्थराइटिस स्पॉन्डिलाइटिस के चांसेस भी ओबेसिटी में बढ़ते हैं. सो दीज आर द कॉम्प्लिकेशंस ऑफ ओबेसिटी: डायबिटीज मेलिटस, हाइपरटेंशन, लीवर डिजीजेस, रिप्रोडक्टिव डिसऑर्डर्स, हार्ट डिजीजेस, मूड डिसऑर्डर, कैंसर रिस्क, डिसलिपिडेमिया. दिस इज पिक्चरल प्रेजेंटेशन ऑफ दिस कॉम्प्लिकेशंस. आई एम नॉट गोइंग टू रिपीट इट. अब थोड़ा सा हम इसका भी विचार करेंगे. मेद वृद्धि है, मेद दुष्टि है, वैसे मेदसार भी कहा हुआ है. मेदसार किसे कहते हैं? स्निग्ध मूत्र स्वेद स्वरम बृहत शरीरम आयास असहिष्णु मेदसाम. कौन होते हैं मेदसार? जिनमें मूत्र स्वेद स्वर स्निग्धत्व रहता है, शरीर बृहत होता है और उनमें परिश्रम सहन करने की क्षमता का अभाव होता है, ये मेदसार होते हैं. तो क्या हम पियर शेप ओबेसिटी को या एडिपोस टिश्यू हाइपरप्लासिया को मेदसार कह सकते हैं? जरूर कह सकते हैं. आगे बता दो. सो हम डिफरेंस देखेंगे एडिपोसाइट हाइपरप्लासिया एंड एडिपोसाइट हाइपरट्रॉफी. एडिपोसाइट हाइपरप्लासिया जो है न्यूबॉर्न टू अर्ली एडोलसेंट लाइफ में हाइपरप्लासिया डेवलप होता है वेयर नंबर इंक्रीजेस. एंड एडिपोसाइट हाइपरट्रॉफी ओल्डर लाइफ पे आफ्टर 20 इयर्स, जबकि हम सेल डिविजन जो होता है सेल की संख्या बढ़ने की क्षमता खोते हैं, इसलिए वहां पर सेल के नंबर्स नहीं बढ़ते हैं इसलिए साइज बढ़ती है. रिलीज ऑफ फ्री फैटी एसिड इज लेस इन एडिपोसाइट हाइपरप्लासिया. इन हाइपरट्रॉफी फ्री फैटी एसिड रिलीज इज पुअर. सेल नंबर इज इंक्रीज इन हाइपरप्लासिया एंड सेल नंबर साइज इज इंक्रीज इन हाइपरट्रॉफी. Adiponectin lower levels are high in hyperplasia and in hypertrophy levels are low. Pro-inflammatory cytokines are low in hyperplasia. Pro-inflammatory cytokines are high in hypertrophy.
insulin sensitivity is normal in hyperplasia and insulin sensitivity is reduced in hypertrophy. Adipocytes are very well vascularized in hyperplasia and adipocytes are less vascularized. Maine jo figure dikhai thi. So in hypertrophy. So these are the differences in adipocyte hyperplasia and adipocyte hypertrophy. So in this, adipocyte hyperplasia can be compared with Medhasara. So in hypertrophy, adipocyte hypertrophy, there are necrotic changes in adipocytes leading to adipocyte dysfunction. And there is increased release of pro-inflammatory cytokines. It leads to insulin resistance. And hypertrophic cells become hypoxic due to inadequate blood vessel supply causing cell death. So yahan par cell death bhi hoti hai. So naya ek concept hai. Metabolically healthy obesity. Kyun kisko kahenge hum metabolically healthy obesity? It's a relatively new concept where in obese people, where there is absence of type 2 diabetes mellitus, absence of hypertension, absence of dyslipidemia. So 10 to 25% obese individuals are metabolically healthy. There is low prevalence of insulin resistance. So person with same BMI have individual variation of insulin resistance. So ye metabolically healthy obese jo hai, there is hyperplasia of adipose tissue. So inko hum Medhasara tapa prakriti vyakti keh sakte hai. So here adipocyte size in metabolically healthy individual is smaller than unhealthy obese when they are matched for BMI, age and gender. Jab hum compare karenge same BMI ke vyakti, same age ke vyakti, same gender ke vyakti, तो इनमें एक है मेटाबॉलिकली हेल्दी और एक अनहेल्दी है, तो इनमें एडिपोसाइट की जो साइज है वो कंपैरेटिवली कम रहती है. इनकी मेटाबॉलिकली हेल्दी ओबेस लोगों की पेक्युलरिटी क्या है? देयर इज लेस मैक्रोफेज इन्फिल्ट्रेशन, एडिपोसाइट्स आर स्मॉल, इंसुलिन सेंसिटिव एडिपोसाइट्स आर देयर, लोअर अमाउंट ऑफ विसरल फैट, हायर लेग फैट डिस्ट्रीब्यूशन, एक्सपेंडेबिलिटी ऑफ सबक्यूटेनियस एडिपोस टिश्यू, प्रिजर्व इंसुलिन सेंसिटिविटी एंड बीटा सेल फंक्शन. But metabolically healthy obese individuals are on the way to become metabolically unhealthy. So fourfold increased risk of developing diabetes in these individuals. So metabolically obese persons are also up to the risk to develop obesity or disorders of obesity. So हम ट्रीटमेंट पे ये देखेंगे तो बताया कि कार्ष्यमेव वरम स्थूलं नहि स्थूलस्य भेषजम् अत्यंत गर्हितौ एतौ सदा सदा स्थूल कृशौ नरौ. तो कार्ष्यमेव वरम स्थूलं, ओबेसिटी एक बार कम करना बहुत आसान है बट उसको मेंटेन रखना बहुत हार्ड. व्हाई? बिकॉज हम कैलोरिक रेस्ट्रिक्शन करने के बाद हम बॉडी फैट कम कर सकते हैं, लेकिन जो एडिपोसाइट्स जो हाइपरट्रॉफिड हुई है वो हाइपरट्रॉफिड एडिपोसाइट को तो हम उसकी साइज नॉर्मलाइज नहीं कर सकते. वो एम्प्टी हाइपरट्रॉफिड जो एडिपोसाइट है तो फिर से फिल अप होने वाले हैं जब आप नॉर्मल डाइट पे जा रहे हैं. इसीलिए डाइट रेस्ट्रिक्शन हम करते हैं, डाइट रेस्ट्रिक्शन करने के बाद ओबेसिटी कम होती है और फिर से तुरंत बढ़ती है. तो इसका फेल्योर का कारण ये है इंपॉर्टेंट. So few words on exercise. Exercise have little effect on weight loss. Post exercise body great calorie. Remember, post exercise body feel great calorie deficit. There is compensatory food intake and eating more due to increased hunger. Exercise के बाद बहुत ज्यादा calorie कम हो जैसे लगता है और हम भूख ज्यादा लगती है. भूख ज्यादा लगती है तो ज्यादा खा लेते हैं. और कंपेंसेटरी पोस्ट एक्सरसाइज भी है, मतलब बॉडी डिक्रीज एनर्जी एक्सपेंडिचर मोड में चली जाती है. एंड देयर इज इंडिविजुअल वेरिएबिलिटी इन एक्सरसाइज इंटेंसिटी, फूड इनटेक, हार्मोनल रिस्पांस, फैट मास, मसल बोन मास, दैट इज फैट फ्री मास. तो फिर एक्सरसाइज करना नहीं है तो करना है. इट इज वेरी इंपॉर्टेंट बिकॉज एक्सरसाइज मे नॉट रिड्यूस वेट बट विल मेंटेन इट. इट विल मेंटेन योर बॉडी पोस्चर, टोन एंड मसल स्ट्रेंथ. Rather than doing strenuous exercises for short periods and quitting it, it should be done regularly in moderation. It should be made habit. It should be part of your lifestyle.
It should be done according to person's age, sex, associated conditions, body constitution, and individual capacity. So my last in nutshell, I will say, just like investing in SIP, invest in exercise slowly and steadily and achieve long-term goal. So with this, I would like to end my presentation on obesity. Thank you. Over to Ganesh. Thank you. Thank you very much, sir. Very elaborative lecture by Dr. Mayur, sir. So if anyone has some queries, not particularly questions, but after this elaborative lecture, I think there should be only queries that ye kaise. So I think questions, students or teachers can add in the chat box or may ask their question. Please unmute yourself if anyone have any query or question. Dahilekar sir ne pucha hai, how Brucomolum works with the results in central obesity as Vapa Vahanam. So in my view, I would rather than Brucka, wo adrenal stimulation wagera to hai, but maine presentation mein bataya ki Brucka se acha main usko Bucka ye shabd ko samajhna acha samajhta hu. Bucka ka arth hai stanantar pradesh, to wahan par Brucka se acha Bucka samajhna zaruri hai. दूसरा अल्कोहल जो है, अल्कोहल ये एम्प्टी कैलोरीज देता है. एम्प्टी कैलोरीज देने के वजह से यहाँ पर ओबेसिटी जो है वो डेवलप होती है, ऐसा मैं सोचता हूँ. या दूसरा अल्कोहल के साथ बिंज ईटिंग होती है, सो दैट इज आल्सो इम्पोर्टेंट. यस सर. एंड इवन आयुर्वेद के हिसाब से वारुणी बोला है, वारुणी जो है वो संतर्पण कारक मध्य है. जो मैंने खजूरी और ताड़ी बोली है, वहां पर वारुणी का अर्थ है खजूरी और ताड़ी है, वो संतर्पण कृत मध्य है. सर वन क्वेश्चन इज फ्रॉम डॉक्टर ममताज. यस एंड एट ओपीडी लेवल व्हिच मेजरमेंट्स इज टू बी फॉलोड रादर देन बीएमआई. बीएमआई इज रेगुलरली यूज्ड अलोंग विद बीएमआई. यू शुड यूज वेस्ट सर्कमफेरेंस, हिप सर्कमफेरेंस, वेस्ट हिप रेशियो, देन नेक सर्कमफेरेंस, दैट शुड बी रेगुलरली यूज्ड. एंड कॉन्स्टिट्यूशन देखना चाहिए पेशेंट का, मस्कुलर है, स्टाउट है, वो देखना चाहिए. और मैंने प्रेजेंटेशन में बताया कि 35 के ऊपर अगर बीएमआई है तो फिर वेस्ट सर्कमफेरेंस इतना काम नहीं आती. हम विजुलाइज मतलब दर्शन परीक्षा से ही वो मतलब एथलेटिक पर्सनैलिटी है या नहीं है समझ लेते हैं. सो दूसरा स्किन फोल्ड थिकनेस जो है वो भी एक इम्पॉर्टेंट है. वो स्किन फोल्ड थिकनेस आप स्पेशली मेडिकल स्किन कैलिपर आते हैं, हाइपरडेंस स्किन कैलिपर, उसको भी आप खरीद सकते हैं. ये मार्केट में फ्रॉम 200 रुपीस टू 2000 रुपीस के प्राइस रेंज में आते हैं. यस सर, वी आर डूइंग पीएचआई प्रोजेक्ट, सो फॉर दैट, फॉर प्री डायबिटीज, सो वी आर यूजिंग मधुमेह असेसमेंट टूल. रिस्पेक्टेड कोहली सर हैड डिवाइस दैट, सो इन दैट वी टेक वेस्ट सर्कमफेरेंस. For male, it above 95 centimeter. Female, 85 centimeter. Yes. Then skin fold thickness is taken, and BMI we give very least importance. So yes, because as you said, sir, is there any? I have one query. Can we, if a patient have bone marrow density more, then it can also affect the BMI also? Yes, yes, yes. क्योंकि lean body mass ज़्यादा होता है उनमें. Yes, yes. ये भी एक हम ऐड कर सकते. तो उसमें मैं स्टूडेंट को यही पढ़ाता हूँ सर कि हमारे आयुर्वेद में बीएमआई नहीं, लेकिन एक सिंपल दिया है कि चलस पिक उदर स्तना. अगर पेशेंट ये कंप्लेंट लेके आता है, देन द फैट डिपोजिशन इज मच मोर. लेकिन ये जो है ना गणेश, ये जो है जो ना चलस पिक उदर स्तना, ये सिर्फ मॉर्बिड ओबेसिटी में मिलते हैं. जो शुरू की जो ग्रेड वन ग्रेड टू ओबेसिटी है, इनमें चलस पिक उदर स्तना नहीं मिलती है. तो इसलिए हमको पैरामीटर जो है वेस्ट सर्कमफेरेंस वाला वो यूज करना पड़ता है, या डब्ल्यूएच रेशियो वाला, वेस्ट हिप रेशियो वाला. Yes, sir. I think there is no any questions or queries. Respected Professor Jaikini ma'am has also joined. I request her to give her inputs. Namaste. Thank you. First of all, to Deshmukh sir from Academy, and sir has presented
elaborated very well and in detail about obesity and related verticals of this issue. And the thing is, those who have listened this entire presentation very carefully, and those who are having equally interest in Ayurveda obesity practice, they can get the entire link about the correlation of the modern obesity picture and Ayurveda. The way respected Dahilekar sir asked one question, stalwart in Romidan department, or you can say one of the stalwart in Romidan industry, teaching, learning, and other things what we are doing. The way Deshmukh sir has presented, he elaborated the obesity and its verticals. Definitely, they are going to focus on new way of thinking this entire concept. I think, Kole sir, we should start with a series of lectures on one topic. And definitely, we should start from our next task, which should be the lecture series on a particular topic. And we can choose obesity. Deshmukh sarani itya sundar pane aur itya vegvegya definitely je kai physiology pathology asha paddhati se sagle ladders complete karte ekdam teacher sarkha whatever they told us or they explain us, it is wonderful. And again I enjoyed entire session because after starting the lecture, I joined this lecture because I was bit engaged with other tasks, and definitely it was very informative. And because of this lecture only, I got this idea that we should start with a lecture series on particular topic. And I think obesity will be the first lecture or first topic to start with that task. Thank you so much from entire academy. Thank you so much to Deshmukh sir first of all, and here I would like to appreciate from my bottom of the heart to Ganesh sir. Because every time, restlessly, dedicatedly, sincerity, he is a synonym, one can say he is a synonym, or he is a representation, young representation of dedication. We always, all of us from ARN, we used to give his example to the young generation. See how Ganesh sir doing his commitments, following his commitments restlessly, dedicatedly, and very much honestly. Time he used to form that Zoom ID, he used to gather people, he used to interact, he used to listen, and he used to respond. It is like, you know, very much outstanding, and young generation has to take some, you know, home tech message from his all entire, you can say, behavior and his response towards his responsibilities. So once again, thank you very much. Here is one point to be added. When we are thinking, I'm also practicing obesity in, you know, Mumbai and suburbs area. So the theory, or you can say the thought process of obesity and thought process of stoulia. When I was working in Nair Hospital also, there was two OPDs. One was obesity OPD, and besides that, there was a Ayurvedic OPD. And there was a always there was a question from general public, what we have to follow. If for any disease, we used to take or we want to take allopathy medicine, then whatever patya they tell us, that is totally contradictory to the Ayurvedic theory. So I suggest whenever we treat sthaulya, we must think about srotasa, dosha, agni, taratamata, these all factors. And when we are thinking about obesity, yes, start from the diet, prevention, exercise, BMI, BMR, these all things are very much important. And practically, whenever we examine the patient, the statistics behind the practice is, whenever you go or you treat patient as per the sthaulya protocol, it gives definitely good results for longer term, because it leads more effectively the change in your lifestyle, your thought process, and that remains continuous. Otherwise, when you treat obesity, it is always, you know,
it is always gives you the result for some time period. Many times treating obesity, many of the patients or dietitians, they used to tell us we have to give do the cardiac or you know different type of vyayam or exercises and stretching. And without considering the capacity of, or you can say without considering the picture of below in that specific patient, many of the advisors, they used to give them different kind of tasks, and that leads to unnecessary vata prakop. So I have noticed that many obesity centers, after taking 1 or 2 years treatment from them, patient get developed very much severe vata prakop that leads to knee and other joint problems, excessive rupture, change in you know your number of your you know more, so many things I have observed actually in fit since last so many years. But definitely the concept of Stowley treatment is you can say very much impressive and yes, time bounding, or you can say it is for you know lengthy, but of course it is a long lasting treatment when you see from Ayurveda perspective. And to understand the type of Stowley, we always need the concept of allopathy, which explains obesity in detail. So every student of Ayurveda must read both sided you know picture of every disease. When you take all NCDs, means obesity also or other type of hypertension also, you must know what is this picture. As well as what I read about it. These two things are very important. Once again, thank you very much, Deshmukh sir. And thank you very much, Ganesh sir. Thank you. That's thank you very much. Thank you, Jai Madam. Thank you, ma'am. Sir, Dr. Dailekar sir has mentioned about DEXA scan for bone mineralization. Yes, and yes. DEXA scan investigation में बताया ही मैंने. DEXA scan दोनों में क्या बताया? सही बताया उन्होंने. Input अच्छा दिया कि दोनों में bone mineral density और body fat mass दोनों को काम में आता है. दूसरा एक question आया है chat box में मेरे पास कि hypertrophy अगर जब cells की होती है तो वो कम कर सकते हैं क्या? तो एक बार हाइपरट्रॉफी और हाइपरप्लाजिया हुआ तो वो नहीं कम हो सकता. सर ये आपने एक अच्छा पॉइंट दिया सर, जैसे मेद सार्था के लिए हाइपरप्लाजिया, यस यस, तो बाकी डे ओबेसिटी है उसमें, तो हाइपरट्रॉफी इज मेद दृष्टि. हां मेद दृष्टि हाइपरट्रॉफी है. अभी समझ में आया. यस मैम. यस एक सिंगल है, आप कंप्लीट कर लीजिए. मुझे एक क्वेश्चन है सर के लिए. पीरियड में या इन्फेंट पीरियड में या आपका 18 एज कंप्लीट होने से पहले जो सेल साइज बढ़ती है, मतलब ओवर न्यूट्रिशन के वजह से, तो उसमें सिर्फ सेल साइज नहीं बढ़ती है, उसमें सेल डिवीजन होते रहता है. सो देयर इज पर्टिकुलरली एट नियोनेटल और इन्फेंट फेज, वहां पर हाइपरप्लाजिया भी होता है और हाइपरट्रॉफी होती है. Which type of obesity you leads to hyperplasia? Or you want to say hyperplasia is the mandatory stage in obesity for you know teenagers? No, no, no. Adult age में जब obesity होती है ना, that is adipose tissue hypertrophy. Yes. और childhood obesity जो होती है, वो है hyperplasia वाली obesity, where there is hyperplasia with hypertrophy, where cell number is also increased and cell size is also increased. So you are saying it is difficult to for reversibility kind of reverse karna jo hai wo hypertrophic obesity difficult hai. Hyperplasia wali obesity jo hai isme fat distribution jo hai wo generalized hota hai ya pear shaped hota hai, to isme jo hai complications kam hote hai lekin wo revert nahi hoti zyada. Aur hypertrophic obesity jo hai isme weight टेम्पररी या हो वो वेट रिडक्शन कम जल्दी होता है और लेकिन उसमें कॉम्प्लिकेशंस ज्यादा होते हैं.
जो क्योंकि एब्डोमिनल ओबेसिटी उसमें ज्यादा होती है, सेंट्रिपेटल ओबेसिटी, तो उनमें कॉम्प्लिकेशंस ज्यादा होते हैं हाइपरट्रॉफिक ओबेसिटी में। पर्टिकुलरली जो एंड्रॉयड ओबेसिटी है वो हाइपरट्रॉफिक ओबेसिटी है। हमारे पास सर कुछ सालों के पहले चाइल्डहुड ओबेसिटी पे एक प्रोजेक्ट था और उसके कुछ एज यूजुअल इंक्लूजन क्राइटेरिया थे, तो बाद में तभी इतना योग मीन्स 6-7 साल पहले की बात है और वहां पे तभी चाइल्ड ओबेसिटी ये मेट्रो सिटीज में इमर्जिंग प्रॉब्लम इट वाज देयर यस मैम, यस एंड वी हैव ट्राइड सम सिंपल काइंड ऑफ घनवट्टी मीन्स सिंगल ड्रग की जो घनवट्टी है हम लोग ने यूज की थी और उसके तीन ये थे तरतमता के इसके, सो वी गॉट दिस गुड रिजल्ट्स, बट व्हाट एवर यू आर सेइंग राइट नाउ इट इज लाइक वेरी डिफिकल्ट टू गेट रिवर्सिबल बिकॉज परसेंटेज ऑफ हाइपरप्लासिया इन चाइल्डहुड ओबेसिटी इज यू नो इज मोर, सो इट इज अ पॉइंट नोटिसेबल पॉइंट, आई विल रीड मोर अबाउट इट ऑफ कोर्स बिकॉज तब हमें हमने जो ट्रायल दी थी कुछ मेडिसिन की तो उसके ऊपर हमें बहुत अच्छे रिजल्ट्स बताए, 7 से 12 साल तक में जो ओबेसिटी है उसके ऊपर हम लोग ने काम किया था। ठीक है सर, मैं और कुछ जो लेटेस्ट है वो भी ये कर लेती हूँ एक बार पूरा लिटरेचर जो कुछ है, लेट मी गो थ्रू इट बिकॉज प्रैक्टिकली व्हेन पेशेंट कम्स इन ओपीडी आल्सो कॉलेज में भी ओबेसिटी की प्रैक्टिस करती हूँ तो उनकी जो प्रिजर्वेटिव की जो कुछ फूड ये है लाइन है फूड चेन है वो कट ऑफ करके कुछ साइकोमोटर एक्सरसाइजेस देने के बाद वो काफी कंट्रोल में आई है ऐसे देखा गया है। सो इफ यू आर सेइंग के हाइपरप्लासिया इज इरिवर्सिबल देन आई थिंक देयर इज एरिया ऑफ रिसर्च जहाँ पे हमें और कुछ काम करने की जरूरत है। आपने मुझे ये कॉन्वर्सेशन से आपने मुझे और एक पॉइंट दिया नया कुछ काम करने का, थैंक यू सो मच फॉर दैट मैम। ये सर ये मेद हाइपरप्लेजिया हाइपरट्रॉफी इसके लिए एक मोटा मोटा ऐसा मान सकते हैं सर कि ओबेसिटी है बट डिसलिपिडी में नहीं है तो मेद सार्था पकड़ ले और प्लस डिसलिपिडी में है तो उसको हम मेदोदृष्टि एक सिंपल सिंपल बट दे आर प्रोन टू कन्वर्टिंग मेदोदृष्टि आल्सो। यस जैसे भी एक 40-45 इयर्स का मेल है और उसमें ओबेसिटी है बट डिसलिपिडिया में नहीं मिलता हमें तो ऐसे अभी एक कांसेप्ट मैंने पढ़ा था दैट इज टोफी एंड 40 मींस थिन आउटसाइड फैट इनसाइड फैट आउटसाइड थिन इनसाइड सो कुछ लोग होते हैं सर। हाँ तो ये कांसेप्ट भी काफी इमर्ज हो रहा है अभी कि लोग बाहर से तो फैट दिखते हैं लेकिन अंदर से फैट नहीं है नहीं होता है नहीं होते हैं कुछ लोग अंदर से बाहर से थिन थिन दिखते हैं लेकिन अंदर से वो फैट होते हैं सो ये कांसेप्ट भी इम्पोर्टेंट है। यस सर, दोनों तो ये और हाइपरप्लेजिया और हाइपरट्रॉफी इसके ऊपर हमें थोड़ा रिसर्च के लिए और टॉपिक के लिए है चांस चांस है। यस सर, डॉक्टर दैलेकर प्रोफेसर दैलेकर सर है सर सो जॉइन कुछ इनपुट देना चाहते हैं सर। यस सर, फर्स्टली आई वुड लाइक टू आस्क नमस्ते नमस्ते हाउ आर यू सर। इट इज अ वंडरफुल सेशन वी स्टडीड जस्ट ऑल द एस्पेक्ट। यस थैंक यू सर। Whatever you are saying about hyperplasia and hypertrophy, it, in simple word, if your body is not getting blood at an appropriate way and hence your heart is pumping extra, so left ventricular is going to work in extra contraction that will create hypertrophy. Yeah. So that is called extra working with the swelling, that is hypertrophy. But when you say hyperplasia, hyperplasia means in a simple word, there is an increase in blood vasculity or blood vessels or blood supply. That vessels increases is hyperplasia. So both stand in obesity and sometime it is due to properly not that means atherosclerosis, arteriosclerosis, both the terms stand for hyperplasia and hypertrophy. Sir, here I am going to elaborate. This is not my idea. This is my guru's idea. Dr. Ghanshyam Kodwani, when I conducted exam several times with him in Chaitanya Ayurved
College, Bhusawal. At that time, he made me aware that there is a difference. Why this is so? That Sura and Panag, definitely what you say, those are very Tishna, Ushna and fat cutting related. But always Sura and Panag stand for Raktava Srotodushti. Yes. And when you say Varuni, so it is having definitely a light nature, Sansarjan Karma, Bruhan Karma, definitely. But all this is not regarding about the texture and quality and how much period they get matured, the alcohol. That is not the fact, sir. What you say, if a worker, a daily wages worker, he work hard all the day and he cut his fat calories in daytime, he eat very less, or that what he eat doesn't have some proportions of calories that should be deposited in his body. That is the Sura. But in the evening, what he uses a very low quality alcohol. And that low quality alcohol, what he ate with that, he ate something like salt, a pinch of Jaljeera or whatever low, Sengdana like this. But when a businessman, those are working very well and they are dealing with the business deal in the evening, they charges for many higher calories food, just like paneer, tikka, kaju and many more things. Yeah, yeah. Those are very high calories. So yes, after all, we know Sura or alcohol, it's have 10 factors, 10 working abilities. One of that is that it is absorbed very rapidly. That is the one factor. So with high calories, alcohol, what it does a very rapidly absorption of calories in the blood, and definitely it get deposited, which creates fatty liver. While in the person who is taking low quality alcohol with very low quality, low calories diet, he is suffering from Raktava Srotodushti. So this is the most important difference which make aware me by Dr. respected Ghanashyam Kodwani sir, that here Sura which create Raktava Srotodushti, here Varuni which get Medhava Srotodushti. This is the most important thing which comes in my mind, that alcohol is the same, but calories matters. Definitely calories matter. Not the quality of alcohol, but the calories. And in what circumstances you are consuming, with how much calories you needed and you are not. So this is the fact that both. And one more thing is there. NASH. NASH means non-alcoholic steatotic liver disease, which is found in female. That is non-alcohol related. While the person who is taking alcohol consumption, there is also liver cirrhosis. So both, there is a difference. So main important factor is what? Definitely Rakta and Med are interlinked with each other. What is hyperplasia? What is hypertrophy? And Raktava Dushti is also there, as well as Medhava Dushti is also there. This is what I want to elaborate. Rest, you explain very well. Thank you, sir. Thank you. Yes, sir. Dr. Mayur sir has also explained in his lecture about calorie intake and alcohol relation. Basically, alcohol is much more in calories. And along with this, if calories are taken on a higher amount, then it will obviously eating to deposit in your body. Yes, sir. And also in the Pandu Samprapti, we have Vayamam Launam Madhyam Mrudum Diva Sapna Vahapabhi Madhyaka Aya Hai. So it is, after all, Madhya will deviate or vitiate Raktava Srotas also and Medhava Srotas. And along with this, I think if calorie intake of the patient is less, then Abadha Med जो ये लोग होते हैं सर उनमें कैलोरी इंटेक कम लेते हैं लेकिन वरुणी का ज्यादा सेवन होते हैं. So with this, I think there is no question in chat box. I would like to thank Dr. Mayur Deshmukh sir to elaborate on this topic.
And definitely we will work on the Medorrhoeg and obesity. And we'll find out the answer about hyperplasia and hypertrophy. Then sir ne aaj ek acha sa obesogenic environment, that new term we have new. Yes sir. And on this note, I am also thankful to Professor Zaikini ma'am, who gave very good inputs. And along with this, Dr. Sandeep Dailekar sir, who have also given some inputs about Medorrhoeg and how Varunis deviates Raktavasrutas and Medhavasrutas also. Thank you very much. And with this, permission of today's speaker, Dr. Mayur Deshmukh sir. Sir, shall we wind up now? Yes, definitely, Ganesh. Yes. Thank you Ganesh, very much, sir. I am also very much thankful to you for your very good coordination, and you are the backbone of Academy of Rog Nidan. Yes, sir, yeah. Okay, sir. Thank you, sir. Thank you, Dailekar, sir. Thank you, Kini ma'am, and thank you all. Yes, sir. Most welcome. Thank you, sir. Thank you. Okay. Good day. Good day. Good day.